सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 24 घंटे में कोरोना के कितने केसेस आए हैं और उसके बाद मैं बात करूंगा कि इतने केसेस आ क्यों रहे हैं। 2,47,000 केसेस आए हैं, 380 की डेथ हुई है। जब से हमें पता चला कि ओमिक्रॉन डेल्टा वेरिएंट जितना खतरनाक नहीं है, हम इसे नॉर्मल कोल्ड और कफ मान रहे हैं और जिसे सीरियसली बिल्कुल भी नहीं ले रहे हैं। WHO ने भी ये बात कई बार कही है कि ओमिक्रॉन नॉर्मल खांसी जुकाम नहीं है, इसे आप सीरियसली लें। और अब स्वास्थ्य मंत्रालय का भी यही कहना है कि ओमिक्रॉन सामान्य सर्दी खांसी जुकाम नहीं है, हमें इसको सीरियसली लेने की जरूरत है, मास्क पहनने की जरूरत है। अगर हम इसे नॉर्मल खांसी जुकाम मानेंगे तो हम मास्क नहीं पहन रहे और इसी चक्कर में ज़्यादा केसेस आ रहे हैं। इसी कारण हो सकता है कि फरवरी में पीक आ जाए इसकी। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। ऐसी और अपडेट्स के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में। भारत माता की जय।